फिर से छोड़ो, सांस लो, छोड़ो, फिर से छोड़ो, सीधे, ढीला छोड़ो पानी, ढीला, सीधे हो जाओ। जी हज़रत बताइए जी। क्या क्या परेशानी थी, कहाँ से आए हैं आप? मैं मुजफ्फरनगर से आना हुआ मेरा। मेरी कमर में दिक्कत थी, L5, L4, L3, इसमें इस वजह से कमर में बहुत दर्द रहता था और पैरों में बिल्कुल कुछ दिन अगर चलिए था, बेड रेस्ट पे हो गया था मैं, बिल्कुल पैरों में भी चलने की वो नहीं थे, ऐसा खड़ा भी नहीं हो जाता। इसलिए मैंने बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया, इधर उत्तराखंड में देहरादून तक जाना हुआ मेरा। मुजफ्फरनगर में भी काफ़ी डॉक्टर है, एक सर्जन है बड़े, डॉक्टर मुकेश जैन, उनके यहाँ भी गया मैं, उन्होंने मना कर दिया, मतलब सर्जरी के बिना कुछ नहीं हो सकता, सर्जरी, बहुत दवाई खाई मैंने। फिर आपका बताया मुझे डॉक्टर, आपने सुहेल भाई ने आपका बता एड्रेस दिया, सब दिया, आपके यहाँ विज़िट हुई, उससे बहुत आराम मिला मुझे, बहुत फ़ायदा है पैरों को भी और वैसे भी। क्या क्या दिक्कत होती थी जब आप हमारे पास आए? पैरों में काफ़ी दिक्कत थी, कमर में बैठा नहीं जाता था ज़्यादा देर, बहुत कम बैठा जाता, लेटते हुए भी दिक्कत होती थी, उससे बहुत आराम है। तो आपको सारे डॉक्टर ने सर्जरी के लिए बोला? जी, डॉक्टर ने सर्जरी के बोला, क्या कहते थे वो? यही कि इसका कोई इलाज नहीं है। जो डॉक्टर थे, सर्जन थे, मुकेश जैन नाम है उनका, मुजफ्फरनगर में बाहर भी जाते हैं, उन्हें दवाई भी देने से मना कर दिया था, उन्होंने तुम बता देना कब सर्जरी करनी है, इरादा बना के मशवरा करके बता देना, ऐसा सब बोला था। यानी आपको डॉक्टर्स ने क्लियर बोल दिया था जी कि आपको हम दवाई भी नहीं देंगे, जी जी आपकी सिर्फ सर्जरी होगी, इसके अलावा कोई सोल्यूशन नहीं है, जी है ना? जी। अब जैसा हमने आपका ट्रीटमेंट किया है, कितने दिन हमने किया होगा आपका ट्रीटमेंट? 5-6 दिन ट्रीटमेंट किया होगा आपने, हाँ, उससे बहुत आराम है, बहुत। ठीक है ना? जी, अब आपको इस तरह की कोई दिक्कत? नहीं नहीं। ठीक है। जी, स्टार्टिंग में आप कितने दिन हमारे पास ट्रीटमेंट लिए थे? स्टार्टिंग में मैंने 3 से 4 दिन लिए 3-4 दिन लिया था। थे। जी, उसके बाद अब कितने दिन अब बाद आए हो? अब मैं 4-5 मंथ बाद आया हूँ। 3-4 दिन ट्रीटमेंट लिया, उसके बाद 5 मंथ के बाद आप आए हो। इस बीच आपने कोई टेबलेट खाई? नहीं, इसके बाद आपने जो मेडिसिन दी थी 10 दिन की, वही खा के उसके बाद मैंने कोई मेडिसिन नहीं ली। ज़रूरत पड़ी आपको किसी नहीं दवाई नहीं की? नहीं नहीं अब लगता है कि कोई सर्जरी की ज़रूरत है ऐसे केस में? नहीं नहीं नहीं, बस हल्की पैरों में दिक्कत थी, वो अब भी नॉर्मल वो हो हमने गई। अब 2 दिन कर लिया तो जी हो गया। जी इनको सर्जरी के लिए बोला गया था और हमने मोस्टली अगर हम पहले का लगाएं और आपका लगाएं तो 5 या 6 दिन आपका ट्रीटमेंट होगा समथिंग, जी जी जी। वो भी 5 मंथ में। उसके बाद पेशेंट बिल्कुल ठीक है, इनको कोई सर्जरी की ज़रूरत नहीं है। इस तरह के जो लोग हैं और उनसे भी यही बताया जाता है सर्जरी के जी लिए। जी। क्या मैसेज देना चाहोगे आप उनको? यही कि आप एक बार विज़िट करें यहाँ पे, बहुत अच्छा रिज़ल्ट है, डॉक्टर साहब अच्छे हैं बहुत, सब एक बार विज़िट करना ज़रूर। सर्जरी की कोई ज़रूरत नहीं है, नहीं, हम बिना सर्जरी बिना के। सर्जरी के इलाज होगा इंशाल्लाह। शुक्रिया।